सेल्फ स्टार्टर हमने गाड़ी में से खोल के बाहर निकाल लिया और इसकी कंडीशन आप देख सकते हैं। अब इससे रिलेटेड दो गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम आती हैं, या तो आपकी गाड़ी की बैटरी ठीक ना हो या आपकी गाड़ी का सेल्फ ठीक ना हो। बेसिक इस गाड़ी की जो बैटरी है वो तो ब्रांड न्यू डली हुई थी, लेकिन इसका जो सेल्फ है उसके अंदर ही प्रॉब्लम थी। जैसे ही आप पुश बटन को प्रेस करते थे गाड़ी स्टार्ट करने के लिए, तो इसके अंदर से टक टक की आवाज़ आ रही थी, इसलिए हमने इसको ओपन किया है। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं सब लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? आई होप सब ठीक ठाक और खैरियत से होंगे, सब मज़े में होंगे। तो जी आज का दिन स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके, और आज की वीडियो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक हमारा होने वाला जी होंडा सिविक 2018 मॉडल गाड़ी के ऊपर, और गाड़ी का हम क्या काम कर रहे हैं। गाड़ी मेरे पास ये रिकवरी पे लोड होके कस्टमर कह रहे हैं कि मैंने गाड़ी कहीं पे पार्क की और दोबारा से गाड़ी को जैसे ही मैंने स्टार्ट किया तो गाड़ी बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं हो रही थी। मतलब ये कि जैसे ही आप पुश बटन को प्रेस करते थे तो गाड़ी टक टक की आवाज़ कर रही थी, तो इसीलिए गाड़ी स्टार्ट भी नहीं हो रही थी। तो गाड़ी रिकवरी पे लोड होकर हमारे पास आ चुकी है, उसको अच्छे से डायग्नोस करते हैं कि गाड़ी के अंदर क्या प्रॉब्लम है। वो कंप्लीट डिटेल आपको शेयर करेंगे। उससे पहले अगर हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा लें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो के ब्लॉग इससे जल्द आप तक पहुँचते रहें। तो बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं गाड़ी के ऊपर, गाड़ी को डायग्नोस करके कंप्लीट डिटेल आपको शेयर करते हैं। फाइनली हम आ चुके हैं गाड़ी के ऊपर, और गाड़ी कौन सी है जी? होंडा सिविक 2018 मॉडल गाड़ी है, जो कि हमारे पास है ये रिकवरी पे लोड होके। तो गाड़ी की माइलेज मैं आपको दिखा देता हूँ, अराउंड अबाउट 70,000 किलोमीटर चली हुई है। लेकिन गाड़ी का स्विच तो ऑन हो रहा है, लेकिन गाड़ी फिर रिकवरी पे लोड होके क्यों आई है? क्योंकि कस्टमर कह रहे हैं कि मैंने गाड़ी एक जगह पे पार्क की और उसके बाद जैसे ही मैंने गाड़ी को दोबारा से स्टार्ट किया तो गाड़ी बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं हो रही थी, जस्ट इसके अंदर से टक टक की आवाज़ आ रही थी। तो जब बैटरी इसकी देखी, बैटरी तो इसमें ऑलरेडी मतलब ब्रांड न्यू डली हुई है, और टर्मिनल वगैरह इसके बिल्कुल ओके थे, और बिल्कुल बैटरी ग्रीन है। इसका मतलब है कि बैटरी जो है वो 100% ओके है, बैटरी के अंदर प्रॉब्लम नहीं है। तो अब गाड़ी को लिफ्ट अप करके इसका जो सेल्फ स्टार्टर है उसको ओपन करके आपको दिखाते हैं कि उसके अंदर क्या कंडीशन है। देखें इस तरह की जो कंडीशन है वो तो जहाँ बैटरी अगर आपकी ठीक ना हो तब आएगी, अगर टर्मिनल वगैरह आपके लूज़ हो तब आएगी, या आपका सेल्फ स्टार्टर ख़राब हो तब आएगी। अब बेसिक जब बैटरी डाउन होती है तो जैसे ही आप सेल्फ को मतलब प्रेस करते हैं पुश बटन को गाड़ी स्टार्ट करने के, तो उसके अंदर से जो टक टक की आवाज़ है वो मुसलसल ज़्यादातर आएगी, मतलब ट्रर करके इस तरह की आवाज़ उसके अंदर आएगी। इसका मतलब है कि आपकी बैटरी का इशू है, बैटरी आपकी मतलब डाउन हो चुकी है। अब इस गाड़ी के अंदर क्या प्रॉब्लम थी, कस्टमर बता रहे हैं कि जैसे ही मैंने गाड़ी का पुश बटन मतलब प्रेस किया गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए, तो इसके अंदर से जैसे टक हल्की सी टक टक की आवाज़ आ रही थी, मतलब वो बिल्कुल भी उसके बाद कुछ भी नहीं हो रहा था, ना गाड़ी का सेल्फ घूम रहा था ना इंजन घूम रहा था। तो इसीलिए गाड़ी हमारे पास आ चुकी है। इसका सेल्फ जो है वो हमने ओपन कर लिया है, सेल्फ की कंडीशन आपको दिखा दी मैंने। अब सेल्फ जो है गाड़ी में से हमने बाहर तो ओपन कर लिया है, अब इसकी कंडीशन आपको दिखाते हैं कि इसके क्या हालात हैं। अब यह सेल्फ स्टार्टर है, इसके अंदर बेसिक प्रॉब्लम है। अब यही वाला ख़राब हुआ तो गाड़ी जो है वो स्टार्ट नहीं हो रही थी। इसकी कंडीशन आप देख सकते हैं, ये वाला सेल्फ स्टार्टर है जो कि 1.8 गाड़ी के अंदर लगा होता है। 1.5 का जो मतलब सेल्फ है वो मुख्तलिफ होगा, जो 1.8 है उसका मुख्तलिफ है। अब ये वाला सेल्फ स्टार्टर पुराना वाला है जो कि हमने गाड़ी में से खोल के बाहर निकाली है। अब इसकी दो ही सूरतें हैं, या तो इसको चेंज किया जाए या इसको रिपेयर किया जाए। लेकिन होंडा के अंदर रिपेयरिंग हम लोग नहीं करते हैं, ना इसके पार्ट मिलते हैं। तो होंडा के अंदर जो इसका सेल्फ है वो तो हम ब्रांड न्यू ही इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे। लेकिन कस्टमर कह रहे हैं कि जो सेल्फ है वो मैं आपको मार्केट से ला के देता हूँ, आप मेरी गाड़ी के अंदर इंस्टॉल कर दें, और जो नया वाला सेल्फ है वो मैंने नहीं लगाना। तो पुराने वाले सेल्फ की कंडीशन आपको दिखा दी है, ये बिल्कुल डेड हो चुका है, इसके अंदर बिल्कुल भी पावर नहीं है। अब इसको टेस्ट करके मैं आपको दिखा भी देता हूँ बैटरी के साथ वायरें वगैरह लगा के, और ताकि आपको अच्छे से मैं हर चीज़ शेयर कर सकूँ। देखिए मैंने जैसा कि पहले आपको बताया, जब भी आपकी गाड़ी की बैटरी डाउन होगी तो सेल्फ जैसे ही आप पुश बटन प्रेस करेंगे या चाबी आप घुमाएंगे तो आपका जो सेल्फ है वो ट्रर करके इस तरह की लंबी सी आवाज़ आएगी जैसे ही आप चाबी को पुश करके रखेंगे। अगर बैटरी आपकी ठीक है तो फिर भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, तो आपके सेल्फ की आवाज़ मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ इसके अंदर क्या प्रॉब्लम थी। मतलब यह कि टक टक ज़्यादा मतलब नहीं आ रही थी, जैसे ये बटन को आप पुश करते थे तो वन टाइम टक की आवाज़ आती थी और उसके बाद कुछ भी नहीं होता था। मतलब बिल्कुल जो सेल्फ है वो स्टक हो चुका था। अब सेल्फ हमने ओपन कर लिया है, अब इसकी वायर्स वगैरह लगा के बैटरी के साथ मैं आपको चेक भी करा देता हूँ कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम थी। बैटरी की वायर लगाने वाला काम हमने स्टार्ट कर दिया है, प्लस माइनस की दोनों वायरें हमने लगा दी हैं। अब वायर जो हैं वो सेल्फ के साथ लगा के आपको दिखा देता हूँ। अभी आप देख सकते हैं सेल्फ जो है, मतलब ये है कि अगर हमने 5 दफ़ा इसको पुश किया तो 4 दफ़ा इसने कुछ भी नहीं किया, और वन टाइम में थोड़ा सा इसने मूव किया है। अब ये वाला सेल्फ हमने पुराना वाला आपको दिखा दिया है।
अब नया वाला जो सेल्फ स्टार्टर है जो कस्टमर ने हमें ला के दिया है वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि उसकी क्या कंडीशन है और उसको गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करने वाला काम स्टार्ट करते हैं और आपको साथ साथ दिखाते जाएंगे। देखिए मेरी कोशिश होती है कि मैं अपने सब्सक्राइबर, अपने भाई जो मुझे लोग फॉलो करते हैं, मैं उनको हर चीज़ अच्छे से शेयर कर सकूँ। नया वाला सेल्फ स्टार्टर हमारे पास आ चुका है, इसकी कंडीशन आप देख सकते हैं। माशाल्लाह सेल्फ स्टार्टर जो कस्टमर परचेज करके लाए हैं लाइक बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन का है और इसकी कंडीशन से आप बिल्कुल भी आइडिया नहीं लगा सकते कि ये यूज़ है। अब इसको अगर मैं थोड़ा सा साफ़ करके किसी बॉक्स में पैक कर दूं तो देखने वाला बंदा यही कहेगा ये बॉक्स पैक है, ये यूज़ नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी कंडीशन का सेल्फ स्टार्टर है और ये कस्टमर ने हमें मार्केट से ला के दिया है। अब इसको गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करने वाला काम स्टार्ट करते हैं और आपको साथ साथ दिखाते जाएंगे। बेसिक ये सेल्फ स्टार्टर जो है डिपेंड करता है ऑन कंडीशन, मतलब क्या लें कि 10 से 15 हज़ार की रेंज में आपको अच्छा सेल्फ स्टार्टर जो है वो मिल जाता है। कंपनी के अंदर तो अगर इसकी प्राइस आप आइडिया लगाएं तो अराउंड अबाउट 60 से 70 हज़ार रुपये का इसका सेल्फ स्टार्टर होगा, लेकिन कस्टमर ने हमें मार्केट से ला के दे दिया है। अब इसको गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करने वाला काम स्टार्ट करते हैं और आपको साथ साथ दिखाते जाएंगे और लास्ट के ऊपर गाड़ी स्टार्ट करके मैं आपको दिखाऊंगा कि गाड़ी की दोबारा से स्टार्टिंग कैसी है, क्योंकि ये सेल्फ स्टार्टर बिल्कुल ख़त्म हो चुका था। तो सेल्फ स्टार्टर फाइनली हमारा गाड़ी के अंदर फिट हो चुका है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। सेल्फ स्टार्टर के साथ साथ इसकी जो वायरें वगैरह थी वो भी हमारे फिट हो चुकी हैं, जिसमें इसकी बैटरी की मेन वायर थी और सेल्फ की वायर थी वो भी लग चुकी हैं। सेल्फ के बोल्ट वगैरह जो थे वो भी हमने फाइनल टॉर्क कर दिए हैं। मतलब यह कि सारे का सारा काम हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब गाड़ी को लिफ्ट से डाउन करते हैं, इसके जो टर्मिनल्स हैं उनको फाइनल टॉर्क करते हैं। टॉर्क करने के बाद गाड़ी को स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं कि गाड़ी की फाइनल रिपोर्ट क्या है। देखें जो जो चीज़ें हमने की हैं वो साथ साथ मैंने आप सबको शेयर भी की हैं। मेरी कोशिश ये होती है कि मैं अपने सब्सक्राइबर, अपने भाइयों को हर चीज़ अच्छे डिटेल से शेयर कर सकूं और इसीलिए मैं हर चीज़ अच्छे तरीके से सारी की सारी गाइड कर देता हूं। और कमेंट सेक्शन के अंदर भी बहुत लोग मुझसे सवाल करते हैं, मेरी कोशिश होती है कि मैं हर कमेंट का रिप्लाई करूं, या जो लोग मुझसे व्हाट्सएप पे बात करते हैं मैं उनको भी अच्छे से रिप्लाई करूं, ताकि मेरी वजह से अगर किसी को कोई प्रॉब्लम हल हो जाती है तो मेरे लिए ये बहुत बड़ी बात है। टर्मिनल वगैरह हमारे लग चुके हैं और टर्मिनल को फाइनल टॉर्क करते हैं। टॉर्क करने के बाद फिर गाड़ी को स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं कि गाड़ी की स्टार्टिंग कैसी है, क्योंकि सेल्फ की जो कंडीशन है लाइक बिल्कुल ब्रांड न्यू थी, कोई भी बंदा आइडिया नहीं लगा सकता कि ये यूज सेल्फ था। और सेल्फ जो है हमारा फिट हो चुका है, पुराना वाला सेल्फ हमने रिमूव कर दिया था। बैटरी के टर्मिनल वगैरह हमारे लग चुके हैं। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर और गाड़ी को स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं। बाद में सेल्फ की आवाज़ भी मैं आपको सुना दूंगा ताकि मैं अब अपने भाइयों को हर चीज़ अच्छे से शेयर कर सकूं। तो गाड़ी के अंदर हम आ चुके हैं, गाड़ी को हमने स्टार्ट किया है। गाड़ी हमारी बिल्कुल 100% 10/10 ओके हो चुकी है। अब चलते हैं इंजन के ऊपर, कुछ इंजन की आवाज़ भी आपको सुना देते हैं। गाड़ी को स्टार्ट करके मैंने साउंड आपको सुना दिया है। 1 से 2 दफ़ा सेल्फ लगा के मैंने आपको दिखाया। गाड़ी हमारी बिल्कुल सेल्फ स्टार्ट 1 हो रही है और जैसे ही आप गाड़ी को पुश करते हैं तो गाड़ी हमारी स्टार्ट हो जाती है। बैटरी तो हमारी ऑलरेडी ब्रांड न्यू डली हुई थी, लेकिन जो सेल्फ था हमारा ख़राब था, वो भी हमने चेंज कर दिया है। अभी फिर दोबारा से मैंने आपको दिखाया है कि हमने 2 से 3 दफ़ा गाड़ी को स्टार्ट किया। गाड़ी हमारी बिल्कुल 100% ओके हो चुकी है। तो गाड़ी को कुछ टाइम खड़े करने के बाद दोबारा से हमने इसको स्टार्ट किया, वेट करने के बाद तो दोबारा से भी स्टार्टिंग आप चेक कर सकते हैं। गाड़ी हमारी बिल्कुल 100% ओके हो चुकी है। अब गाड़ी कंप्लीट करने के बाद कस्टमर को डिलीवर करते हैं। आई होप अगर वीडियो हमारी अच्छी लगी है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि जो भी हम नेक्स्ट से नेक्स्ट अच्छे से अच्छा कंटेंट अपलोड करें वो टाइमली आपके पास आता रहे। क्योंकि बहुत सारे लोग अभी भी हमारे ऐसे हैं, भाई हैं, जो कि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। ये गलत बात है। अगर चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो हमें भी मोटिवेशन मिलती रहेगी। थैंक यू।